The revolution will not be televised. गाइस वेलकम टू हम न्यू वीडियो। और आज हम MI Band 3 का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। मैंने तो ये अभी तक कुछ पढ़ा नहीं है क्योंकि मुझे पढ़ने का बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं रहता है। मतलब इसका रियल प्राइस 2200 है, पर आपको अमेज़ोन पे 2000 में मिल जाएगा। मतलब सिर्फ अमेज़ोन ही नहीं, अगर आप फ्लिपकार्ट पे जाओ या फिर MI के रियल साइट पे जाओ तो भी 2000 का ही है। मैंने इसे अमेज़ोन से लिया है, तो चलो इसे खोलते हैं। ये देखिए, पहले आपको इसका कोर मिलता है और फिर इसके अंदर ये एक बैंड है। ओह सॉरी, तो ये इस थर्माकोल के साथ लगा है, वो निकाल दिया। अभी बैंड अभी बाजू में रख रहे हैं। अभी पहले कोर देख लेते हैं। देखो, मैंने यूज़ करके देख लिया है, तो ये बहुत अच्छा चलता है ऐसा निकालने का। आपको फिर ये ऐसा फेंक देने का है। फिर मैंने ये तो अभी अच्छे से चल रहा है। और ये आपको इधर बैटरी का जो साइन दिख रहा है, एक सेकेंड, अनलॉक। ये देखो, बैटरी का जो साइन दिख रहा है आपको, वो ऐसा रहता नहीं उधर वैसे, क्योंकि अभी वो चार्ज नहीं है। आप देख सकते हैं। आपको पहले इसके फीचर्स बताता हूँ। आप पहले टाइम दिखाएंगे, फिर स्टेप्स, डिस्टेंस, कैलोरीज और चार्जिंग 10% है। मैंने चार्ज नहीं किया। ये देखो हार्ट रेट, अगर दबा के ये देखो हार्ट रेट। और अगर आप एक प्रॉब्लम, गलती से भी स्क्रीन पे दबा या बटन पे दबा तो बंद हो जाता है। अरे अभी बंद नहीं हो रहा है। अरे वॉच थोड़ा ये हो गया ग्रीजी। एक सेकेंड। हाँ देखो, तो ये ऐसा रुक जाता है, बीच बीच में होता है ऐसा कभी कभी, अगर आप वॉच थोड़ा ये नहीं करते हो, बार बार पोंछते नहीं हो। एक सेकेंड, मेरा वॉच सच में वाट लग गई। हे गाइस, तो अभी देखो मतलब अभी मैंने आपका हार्ट रेट दिखाया, तो देखो अभी 9%। वैसे मतलब एग्जैक्ट 1% चार्जिंग नहीं जाता, पर जाता है बहुत सारा। अब ये आपको 3 दिन का वेदर दिखाएगा। ये देखो, टुडे, टुमारो और फ्राइडे। मतलब अभी मैं इसको वेडनेसडे पे शूट कर रहा हूँ। ये आपको ट्रेडमिल, मतलब ऐसा वर्कआउट का ही है, ट्रेडमिल और एक्सरसाइज। ट्रेडमिल जस्ट एक नया अपडेट आया है। और फिर ये नोटिफिकेशन से ये आपको फ़ोन कनेक्टेड लगता है। आपको सब ऐप्स का नोटिफिकेशन मिल सकता है इससे। और मोर में आप जाके देख सकते हो, तो आपको स्टॉप वॉच मिलता है, ऐसे चालू कर सकते हैं। और स्क्रीन पे दबा के पॉज होता है। हाँ, और फिर वाइब्रेट भी अच्छा होता है ये। और फिर ये फिर से ऐसे पॉज किया और फिर ये पॉज किया और फिर ऐसे दबा के रखा तो बंद हो जाता है। फिर आगे जाएंगे तो देख सकते हैं साइलेंट। अभी फ़ोन से कनेक्टेड नहीं है, नहीं तो आप डायरेक्ट साइलेंट कर सकते हैं फ़ोन को। और फिर अभी आगे फाइंड डिवाइस आता है। मतलब आपका फ़ोन अगर साइलेंट पे होगा या फिर कैसे भी होगा तो भी ये अपना फ़ोन को रिंग करता है। और फिर ये 3 स्क्रीन से रहता है आपको। ये देखिए, 1, ये 2 और ये 3। हाँ, तो मैंने ये सेट करके रखा है। ये देखो 840। और आगे कुछ नहीं, आगे अबाउट का ऑप्शन आता है। तो अभी मैं बताता हूँ इसमें बैंड में कैसे फिट करते हैं। ये ना आप ऊपर से फिट कर सकते हैं ऐसे, पर उससे आपको हार्ड जाएगा वो। ओह सॉरी, उल्टा बैंड पकड़ा है। हाँ, ऐसा डाल सकते हैं आप, पर वो हार्ड पड़ेगा। तो आप क्या करते हैं, ऐसा नीचे से लेते हैं और पहले ऊपर फिट करते हैं। ये देखिए, एक सेकेंड। हाँ, ऊपर से फिट करते हैं और फिर ऐसा प्रेस करते हैं इधर से। एक सेकेंड, ये देखो बैठ गया। और आपका MI Band 3 रेडी। तो ये अलग रखने का है अभी थोड़ी देर के लिए। और अगर आप ये पूरा बॉक्स लेते हैं तो आपको उसमें एक यूज़र मैनुअल मिलता है। तो मैंने YouTube पे बहुत सारे वीडियो पहले से देखे थे, तो मुझे इस यूज़र मैनुअल की ज़्यादा ज़रूरत तो नहीं पड़ी। तो आपको अगर पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हैं। बहुत बड़ी यूज़र मैनुअल है, ये देखिए इतनी बड़ी है, इधर तक पहुंचती है। तो आपको पढ़ना है तो पढ़ लीजिए, मैं अपना टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। और अगर आपको चाहिए मतलब कंपलसरी है, आपको एक एक्स्ट्रा एडेप्टर रखना पड़ेगा आपके पास। ये देखो। और अगर आपको चार्जिंग करना है, ओह चार्जिंग दिखाया नहीं मैंने आपको। और ये इसका चार्जर है, देखिए। मतलब चार्जर मतलब ये कॉर्ड देते हैं और ऐसा चार्जिंग को रखने का। ये देखिए, उसको अपना बैंड के अंदर डालने का। एक सेकेंड, ये देखिए, इसको निकालता हूँ।
निकाला। अब ये बैंड है ना, इधर देखो, इधर चार्जिंग है, तो इसे अंदर डालने का, हाँ, और फिर चार्जर को एडेप्टर को कनेक्ट कर देने का ऐसे, और फिर आपका बैंड चार्ज होने लगता है। तो उतना ही है। और मैं बोलता हूँ कि मैंने वीडियो जस्ट लेने के बाद नहीं वीडियो बनाया है, मैं इसको बहुत दिन अच्छे से यूज़ किया है। इसके सब लोग बोलते हैं 20 डेज़ बैटरी लाइफ है, मैं भी बोलता हूँ कि बहुत दिन टिकता है। पर अगर आप हार्ट रेट एक भी दिन यूज़ नहीं करो, मतलब ये देखो, एक सेकेंड, हाँ, हार्ट रेट, एक सेकेंड, हार्ट रेट, और फिर ये एक सेकेंड, हार्ट रेट, और ये ट्रेडमिल, और ये है ना ट्रेडमिल और एक्सरसाइज, अगर वो आप यूज़ ना करें तो ये वॉच बहुत अच्छा टिकता है। मतलब मैंने रखा था ये कुछ तो 15 दिन पहले चार्ज किया था, और अभी 9% बाकी है। तो मैं तो ये वॉच MI Band 2 से तो बहुत अच्छा है। मेरे पास MI Band 2 था तो नहीं, पर मैंने ये नया लिया क्योंकि मेरे दोस्त ने बताया था कि MI Band 2 कुछ खास नहीं है, मतलब उसमें हार्ट रेट था बस अच्छा। तो कि आप ये रेफ़र करें। मुझे ऑनर बैंड लेना था वैसे तो पहले, पर वो ऑनर कंपनी मुझे कुछ खास नहीं लगी, इसलिए मैंने MI Band रेफ़र किया। तो मैं भी बोलता हूँ कि आप भी MI Band ले सकते हैं, बहुत काम का है, बहुत अच्छा टिकता है। और हाँ, एक और फीचर कि ये वाटर प्रूफ भी है, मतलब वाटर रेजिस्टेंट है, शॉक रेजिस्टेंट है, तो आपको ज़्यादा कुछ टेंशन लेने की ग़रज़ नहीं रहती। सॉरी, मेरा हिंदी बहुत अजीब है। तो ये बहुत अच्छा वॉच है, मतलब ऐसा ये भी नहीं है कि एक बार गिर गया। और एक बात बताओ तो जब मैंने नया लिया था ये पहले ही दिन गिरा दिया, तो भी कुछ नहीं हुआ, एक स्क्रैच तक नहीं आया। देखो, आप देख सकते हैं, एक सेकेंड, देखो कुछ नहीं हुआ है। तो ये वॉच बहुत अच्छा है। और ये वॉच बस चालू है क्योंकि मैंने इसको पहले से पेयर करके रखा है। आपको MI Fit ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, मैं आपको वो लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। MI Fit ऐप डाउनलोड करके इसको पेयर करना है, ये डायरेक्ट ऐसे चालू नहीं हो सकता, आपको पहले उसको पेयर करना पड़ता है। अगर पेयर नहीं, मतलब ऐसा स्टार्टिंग को जब आप नया लोगे ना तभी दिखा देंगे कि यू हैव टू पेयर योर डिवाइसेस, सामने ही आएगा स्क्रीन पर। तो मैं बोलता हूँ कि आप MI Band 3 रेफ़र कर सकते हैं, बहुत अच्छा वॉच है। तो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।